I am sorry about that for some reason. I'm gonna start again. We are live here at XME Medical. Hello and assalamu alaikum to you all. XME Medical, an all-in-one virtual healthcare platform designed for medical students, made by medical students, and we're here to make a community for graduates and healthcare workers alike. I am your host, Dr. Hamza Farooq, and it is amazing. It's great to see everyone here. It's great to see. I'm already seeing comments. It's great to interact with you guys. I will be your co-host today, and I'm going to hand it over to our main host, Aruba Siddiqui.
Assalamu alaikum everyone. I'm Aruba Siddiqui, fourth year medical student currently studying at KMDC. And I want to welcome you all in our podcast by Exami featuring our brilliant Dr. Ali. Dr. Ali studied from Allama Iqbal Medical College and he's currently working in UK. Over to you, Dr. Ali. Tell us about how has been your journey and being a content writer, a digital content creator, stand-up comedian, a medical doctor. Talk about diversity. हेलो अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच हमजा एंड एवरीवन. आप लोगों ने इनवाइट किया मुझे. इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म फर्स्ट ऑफ ऑल कि आप लोग सबको गाइड कर रहे हो और विदाउट एनी एनी लाइक कोई चीज़ लिए बगैर जिस गाइडिंग पीपल आउट देयर उन्हें काउंसिल करो. इट्स अ ग्रेट टीट. अल्लाह आपको बहुत अजर दे इस चीज़ का. और थैंक यू, थैंक कमिंग यू. बैक टू द या डेफिनेटली यार आजकल कौन ऐसे कोई मुफ्त में करता है. मैं भी ना करूँ. It's great to have you, and thank you. First of all, thank you for coming to our show. Alhamdulillah, everyone is so happy to see you. Yeah, I'm happy as well. Thank you. I'm very happy. Yeah, I want to talk to people. I always want to talk to people. So yeah, about my journey, what exactly do you want to know, Hamza? Let me ask you an interesting question, a fun question that I love to ask everybody else. Imagine मैं आपका Uber driver हूँ, right? I'm in a car, I turn around, I'm a very nosy Uber driver, and I ask you, Dr. Lee, what do you do for a living? What is your like first to go response on what you do? Do you say you're a doctor or Yeah, you know what? I say I'm a doctor. I always say I'm a doctor. ठीक है. इवन okay. जब रिश्ता वगैरह देख रहे थे साल पहले, तो आई बिल्कुल वुड ऑलवेज से आई एम अ डॉक्टर. आई वुड नेवर से कि आई मेक कंटेंट या मेरा कोई पेज है. इट वाज ऑलवेज लाइक आई एम अ डॉक्टर. ठीक है. हाँ वो वीडियोस भी बनाते बच्चा. हाँ वो कर रहा है कुछ वीडियोस ऑनलाइन करता है. हमें नहीं पता क्या है. तो मगर आजकल के उबर ड्राइवर ऐसे अक्सर हुआ है कि मैंने जब उबर करवाई थी, जब मैं पाकिस्तान ऑफिस आया था, जब मैं बैठा था तो दे न्यू मी ऑलरेडी. दे लाइक हम आपकी वीडियोस देखते हैं. मैं तो अच्छा आपकी वीडियोस देखते हैं. तो फिर वहां से कन्वर्सेशन शुरू हो जाए. सो नाउ दीज डेज इफ यू आस्क मी राइट नाउ कि आप कर क्या रहे हो, तो मैं जॉब नहीं कर रहा. मैं अभी अप्लाई कर रहा हूँ जॉब के लिए. मैं कहता हूँ कि मैं एज अ डिजिटल मार्केटर हूँ. मैं डिजिटल मार्केटिंग कर रहा हूँ. आई डोंट से कि मैं मेडिसिन प्रैक्टिस कर रहा हूँ. तो आई एम गोना स्टार्ट अ जॉब टेम्परेली इन लाहौर एंड देन आई एम गोना शिफ्ट टू यूके बाय दिसंबर इंशाल्लाह. बट आई डू टेल पीपल बिकॉज आई बिलीव के एक कॉन्टेंट क्रिएटर, एक डिजिटल वर्ल्ड ऐसी है विच हैज़ द कैपेसिटी टू अकोमोडेट ऑल ऑफ अस इन वेज के हम वहाँ से बड़ा अच्छा कर सकते हैं, सीख सकते हैं, कमा सकते हैं. तो आई ट्राई टू प्रोपोगेट दैट कि हाँ यार मैं कॉन्टेंट बना रहा हूँ. मैं आई एम अ डिजिटल कॉन्टेंट क्रिएटर. दैट्स अ पोस्ट आउट देयर ऑन फेसबुक. आप कैटेगरी में जाए जैसे डिजिटल कॉन्टेंट क्रिएटर. सो आई हैव मैंने उसको सेलेक्ट किया कि हाँ मैं वो हूँ. That's very interesting. Aruba, over to you. That was really nice to know. So, Ali Bhai, if I may call you that, Fine. because this is going to be a very informal conversation. We are in conversation with Ali Bhai, aka Dr. Ali. So, Dr. Ali, talk us through your journey of your medical college. How has it been? Were you a nerdy student or were you into a lot of activities back then as well, as you are an all-rounder now? मैं एमकैट रिपीट करके आया था. मैं आई वाज ऑलवेज अ नर्डी स्टूडेंट. मैं अपने स्कूल में टॉप करता था. डेफिनेटली रामा इकबाल इज वन ऑफ द बेस्ट मेडिकल कॉलेजेस आउट देयर. उसके मेरिट के लिए वहाँ सारे नर्डी आते हैं. तो जब मैंने एम डी गेट रिपीट किया, पहली दफा नियर मिस से रह गया एंड आई बिलीव किया नहीं आई हैव दिस पोटेंशियल कि मैं गवर्नमेंट में जा सकता हूँ, तो आई शुड डू इट अगेन. एंड रिपीट किया उस साल. मेरा लम्स में भी एडमिशन हो गया. फिर आई हैड टू चूज बिटवीन लम्स एंड लामा इकबाल. आई वेंट फॉर लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज. और मैं इस वादे के साथ गया था कि अब आई हैव टू बी द बेस्ट डॉक्टर इन द वर्ल्ड. मैंने इतना पढ़ना है क्योंकि एक एक साल आपको जो रिपीट ईयर का लगता है ना, इसे आप बैठ के पढ़ते हो कि अब तो मैंने किसी को नहीं छोड़ना. तो जब मैं वहां गया तो आई गॉट लॉस्ट अगेन. आई मीन मुझे मेरा फैमिली बैकग्राउंड नहीं है डॉक्टर्स का, तो मुझे पता चला कि पढ़ाई कैसे करनी. मेरा पहला जो स्टेज थी मुझे याद है अभी भी, उससे पहले मैं KLM लेके बैठा हुआ था ओवल अलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की ग्राउंड में. याद कहाँ से करना है, मसल अटैचमेंट है और ये ओरिजिन्स है कहाँ से याद करने है, तो इतने डिटेल्ड है. और मैं पहली स्टेज फेल हो गया था. तो मैं आई डिड स्ट्रगल अ लॉट ड्यूरिंग माई 5 years of MBBS. ठीक है. थर्ड फोर्थ ईयर में जाके समझ आना शुरू हुई.
जब हम भी हॉस्टल स्टे करने लग गए कि अच्छा ऐसे लोग पढ़ रहे हैं। तो उस दौरान ड्यूरिंग दीज 5 ईयर्स हम मैं बाकी एक्टिविटीज में इन था। आई वॉज इन ड्रामेटिक्स, आई वॉज इन शॉर्ट फिल्म सोसाइटी, एक IFMSS सोसाइटी है, आई एम अनअवेयर अगर कराची में है या नहीं है। आई वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ IFMSS सोसाइटी अपने कॉलेज में 2 साल। तो हम ये सब कुछ कर रहे थे पढ़ाई के अलावा, ठीक है, मगर पढ़ाई इतनी कर रहे थे कि पास हो जाओ और इतनी करो कि आप निकल जाओ, 5 साल में आप ग्रेजुएट होके निकल जाओ। वो करता रहता है तो शुरू में. शुक्र है दैट्स स्टिल निकल गया अमेजिंग टू फाइनल ईयर। नो. या फाइनल ईयर वाज आई विल से हेल, वो पता नहीं कैसे पास हुआ, अभी भी मुझे नहीं पता। सर्जरी क्या? I remember that there was like a struggle. Like everyone's still trying to figure out where they land during their first years of medical school, you know? Pakistan system is totally different as an IMG. You don't know where to start, where to begin, and it's like you're doing it by yourself, you know? According to that, what advice as like when you were a medical student would you give to other medical students that are struggling the same way? अब थोड़ा सा डिफरेंस ये आ गया है हमारी दफा। मुझे जहां तक याद है 2013-14 की यूट्यूब भी शायद बैन था, या उसमें कंटेंट इतना नहीं था कि मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पा रहा था कि ये जो नर्व जा रही है, ये जो आर्टरीज जा रही हैं, मैं 3D इमेज क्रिएट नहीं कर पा रहा। तो आई वुड हाईली सजेस्ट कि अब के जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं यार, आप मदद लो यूट्यूब वीडियो से। मुझे मेरा एक्सपीरियंस है, लेक्चर से तो शायद इतना फायदा नहीं होता जो क्लास में आप सुन रहे होते, शायद होता हो, टीचर्स अच्छा पढ़ाते हैं, हर कोई अच्छा पढ़ाता है, मगर जब तक आप विजुअली उस चीज को देख रहे हो, ठीक है, आपके That's सामने वो very true. घुमा के दिखा रहे हैं कि यार यहाँ से मसल जा रहा है, ये डिजीज है ये, तो आपको याद हो जाता है। आपकी बेसिक्स अगर स्ट्रांग होंगी, आपकी फिजियोलॉजी स्ट्रांग होगी, आपकी एनेटमी स्ट्रांग होगी, तो ये आपको आगे मेडिसिन में, सर्जरी में, जो फाइनल ईयर में आते हैं, और आगे राइट नाउ हम अब काम कर रहे हैं फिजिशियन के तौर पर, आपको बहुत मदद Right. देती है। तो अपनी बेसिक्स आप स्ट्रांग करो करो करो, चाहे आप फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड, कहीं भी हो, आपकी हमेशा स्ट्रांग हो। आपको इवन MLE में भी मदद होती है। स्टेप वन इज ऑल अबाउट बेसिक्स एज वेल। बिल्कुल तो मैं ये कहूँगा अपनी बिल्कुल. बेसिक्स स्ट्रांग करें। और कैसे करें, वीडियोस देखो, आजकल बहुत अच्छे लेक्चर्स हैं, आप ऑनलाइन वीडियोस देख कर करो। हमारी दफा था नहीं था, हम अनअवेयर थे, मगर अब है। अभी मैं पिछले दिनों SLE के बारे में पढ़ना चाह रहा था, आप SLE लिखो यार जाके यूट्यूब में, आपको सब कुछ विद डायग्राम, स्टैट्स और सब कुछ मिल जाता है, आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे हो दैट्स जाते हैं, ट्रू. तो ये जरूर करें। दैट्स ट्रू. There's so many resources nowadays, and there's still a lot of resources that are developing. Jo us time mein hota hi nahi tha when we were probably in medical school. Aruba, over to you. So I would like to ask that you worked as a TV drama actor, co-actor, basically a supporting actor. And how has it been since then? And how exactly did you land in the industry, which is so different from our field? Actually, I started making short films during my कॉलेज लाइफ। और हेयर आई वुड लाइक टू टेल एवरीवन जो स्टूडेंट्स हैं कि यार आप लोग जो अपनी कॉलेज लाइफ में कर रहे होते हो ना, उसका कुछ ना कुछ रिफ्लेक्शन, बल्कि पूरी रिफ्लेक्शन आपकी आफ्टर लाइफ में आती है। आई नो पीपल जो सारा टाइम डिबेट्स में थे, ठीक है, दे उन्होंने वो CSP ऑफिसर हैं, ठीक है, वो टॉप में डिबेट्स में था सारा राइट. टाइम, उसके शुरू से सोचने का और उस तरह क्रिटिकली सोचने का, ठीक है ना, एक उसके अंदर हुनर था। अब वो उसने CSP कर लिया, CSP ऑफिसर। मैं सारा टाइम शॉर्ट मूवीज और ड्रामेटिक्स में था, तो वहाँ से कुछ जज थे, उन्होंने बाद में मुझे कांटेक्ट किया कि मे बी यू कुड डू सम रोल, ठीक है, आपकी PR बनती है। फिर मैंने ऑडिशन दिया, ऑडिशन देके मुझे रोल मिला। फिर आप एक रोल लैंड करते हैं तो उसके प्रोड्यूसर ने मुझे एक और कमर्शियल दिया, फिर उसके प्रोड्यूसर ने मुझे एक और दिया, फिर उसके मुझे एक और दिया। इवेंचुअली मुश्किल हो गया था मैनेज करना, मैं तब डॉक्टर ग्रेजुएट हो चुका था, अपनी जॉब करना और साथ साथ एज एन एक्टर या सपोर्टिंग रोल कहीं भी काम करना, कि मुझे खुद पीछे होना पड़ा। मगर वट एवर यू डू इन योर कॉलेज लाइफ, अगर आप पेंटिंग में अच्छे हैं, अगर आप डिबेट्स में अच्छे हैं, अगर आप थिएटर में अच्छे हैं, आप शॉर्ट मूवीज में अच्छे हैं, आप ऑर्गेनाइजेशन में अच्छे हैं, तो आप भी आफ्टर लाइफ, आफ्टर कॉलेज, आप कुछ ना कुछ बड़ा कर लेते हैं। तो मैं हमेशा बहुत प्रोपोगेट करता हूँ कि आपकी जो एक्टिविटीज हैं ड्यूरिंग कॉलेज, आप वो करें, पढ़ाई भी करें साथ साथ, कुछ और भी करते रहें। कल को आप भी XME इंशाल्लाह एक और शायद बना लें, शायद, पता नहीं, ये तो मुश्किल ही लग रहा है, कोई और बना पाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह कोशिश तो कर मतलब रहे हैं. बट द थिंग इज नाउ अडेज
a doctor cannot be just a doctor that I've noticed. You need to be at least involved in something else if you want to develop your career. That I've seen, you know, baki to kuch log usi field mein jaate hain, they have their interest in everything. But it's developing. Even being a doctor, it's developing nowadays. Okay, the hard-hitting question time, and a lot of people are interested in this, is what career process or pathway did you take that actually led you to go to the UK, the United Kingdom? What exams did you take, and how did you apply? I went for pleb pathway. Even though mujhe 2 saal ho rahe the ki main MRCP ek pathway hota hai, aap us tarah bhi ja sakte ho, magar I went through pleb. ठीक है. अनफॉर्चुनेटली आई वुड से फॉर्चुनेटली जब मैंने OET दिया, उसके बाद जब मैंने प्लेब वन दिया, OET हमने बाहर के मुल्क जाके दिया था, तब पाकिस्तान में नहीं आया था 2019 या 20 की बात. फिर जब मैंने प्लेब वन दिया तो कोविड आ गया. अब बहुत से लोगों ने शिफ्ट किया था अपना पाथ वे, वो MRCP एग्जाम देते हैं, MRCP 1 देते हैं, 2 देते हैं, PSC देते हैं, एज अ रजिस्ट्रार डायरेक्ट वहाँ चले जाते हैं, साथ साथ यहाँ FCPS करते हैं, ठीक है, और यूके के एग्जाम्स देते रहते हैं, उन्हें डिग्री मिल जाती है, वहाँ के कंसल्टेंट भी बन जाते हैं. ठीक है, यानी डिग्री में वो अलग बात है, आप जॉब से बाहर अप्लाई करते हो मगर आप कर सकते हो. मगर मैंने MRCP या इस तरह कोई भी एग्जाम, चाहे MRCPs फॉर मेडिसिन सर्जरी का अलग है, MRCS गायनी का अलग है, मैंने ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं दिया. बिकॉज ऑनेस्टली आई वॉज नॉट श्योर कि मैंने स्पेशलाइजेशन किस में करनी. ठीक है, मैंने कहा मुझे अभी चाहिए यूके का लाइसेंस, तो आई वेंट फॉर प्लेब पाथवे. मैंने प्लेब वन दे के प्लेब टू देने से पहले आई वेंट टू मालदीव्स. मैं वहाँ ऑलमोस्ट साल रहा, ठीक है, एज अ मेडिकल ऑफिसर, और मैंने वहीं बजट सारा जो प्लेब टू का था इकट्ठा किया कि ठीक है इतना किया कि मैं 2 दफ़ा प्लेब टू दे सकूँ. मैंने कहा एक दफ़ा अगर मेरा फेल होता है दूसरी दफ़ा भी, जस्ट इन केस. एंड आई वाज टॉकिंग टू माय ब्रदर एंड ही इज लाइक, अच्छा अब तुम मालदीव से वापस आ रहे हो. मैंने कहा हाँ, बस अब कर लिया जो करना था, मैं वापस आके प्लेब टू मैंने बुक करवाया. ठीक है, मेरा अप्रैल में था, मैं दिसंबर में वापस आ रहा था मालदीव से. कहते क्या सीन है प्लेब टू का, वो डॉक्टर नहीं. मैंने कहा प्लेब टू अगर मैं पास कर लेता हूँ तो मुझे लाइसेंस मिल जाएगा. इज लाइक, अगर तुमने पास ना किया, ऑलमोस्ट 7.5-8 लाख का खर्चा है. ठीक है, तो मैंने कहा फिर मेरे पास है बजट, मैं एक और दे दूंगा. ठीक है, कहते अगर वो भी तुमने पास ना किया. मैंने कहा ये तो फिर ज्यादा, फिर तो मुझे छोड़ देना चाहिए. मैंने कहा इतना नेगेटिवली मैं सोचूंगा? ठीक है, ऐसे तो आप मुझे कह देंगे अच्छा तुम वापस क्यों आ रहे हो, जहाज सुबह हो जाएगा, टिकट से मैंने ऐसे नहीं. ठीक है, मैंने कहा बस 2 दफा आप इतना तो अपने को, 2 से ज्यादा नहीं यार, वो तो फिर आप सोचो बैठ के, वो सेल्फ रिफ्लेक्शन का टाइम आ जाता है कि यार लगता है कुछ गलत जगह आ गया जो मेरी है नहीं, तो मगर एक दफा हो जाता है, उड़ जाता है. ठीक है, तो मैंने प्लेब टू दिया, और प्लेब टू के बाद अब मैं DMC रजिस्ट्रेशन के बाद अब जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहा हूँ और CV वगैरह बिल्ड कर रहा हूँ. परफेक्ट, राइट. सो द प्रोसेस एज आई एम कंसीविंग इट इज, first you give OET or IELTS, and then you give PLAB 1, then you give PLAB 2, and then you apply for GMC registration. Is that it? So yeah, I wanted to ask here, why did you choose OET? Why not IELTS? Yeah, honestly, I gave IELTS and it didn't happen. And I gave it to prepare. I gave it to my opinion, 1.5 marks for preparing. और मैं एंड जिस दिन मेरा रिटर्न था, सिर्फ राइटिंग में लोग रह जाते, मैं भी वहीं रहा था 6.5, तो मेरा उतना ही गंदा हुआ राइटिंग जितना मैं 1.5 माह पहले तैयारी के वक्त था. मैं कुछ मैंने देखा यार ये मैं क्या करके आया, मे बी प्रेशर था, मे बी वहाँ ठंड बहुत थी, PC में तो लेते हैं इतनी तो ठंड होती है वहाँ पे. ठीक है, मैं फोकस ही नहीं कर पाया, सामने AC बिठाया हुआ था मुझे, ठीक है, सारा टाइम. और आई रियली वॉन्ट टू गो टू द बाथरूम, और मैंने उनसे कहा यार मुझे आप प्लीज बाथरूम जाना, उन्होंने कहा नहीं आप अभी नहीं जा सकते. तो फिर मुझे समझ लग गया, मैंने कहा यार ये मेरे से नहीं हो सकता. फिर OET इज ईजियर, ठीक है, OET डॉक्टर रिलेटेड भी है, मगर आई वुड नॉट से यार IELTS ना करो, क्योंकि मेरे जानने वाले कुछ IELTS भी करके पास हो गए हैं. OET महंगा है, इट्स ऑलमोस्ट 80,000 नाउ, IELTS शायद 36,000 या 40,000 है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग. और मैं ये भी बता दूं अगर लोग देख रहे हैं कि OET की वैलिडिटी अब 3 साल की है. ठीक है, 3 ईयर्स की वैलिडिटी, okay. पहले 2 साल की थी, मगर कोविड के बाद 3 साल की है, कि मेरा भी अगस्त में ही एक्सपायर हो रहा था इस, तो अब OET आप देते हो तो 3 साल के लिए वैलिड है. उसके अंदर आप अगर MLE वगैरह कर रहे हो वो करके अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हो, मगर या उसके अंदर आप प्लेब 1 और प्लेब 2 दे सकते हो. ठीक है, और जब आप GMC के लिए रजिस्टर करवा रहे हो, समथिंग रियली इंपॉर्टेंट, तो आपका OET, प्लेब 1 और प्लेब 2 तीनों की वैलिडिटी होनी चाहिए, कोई भी एक्सपायर ना हो. कहते हैं कि 10-15 दिन ऊपर नीचे हो जाए तो GMC आजकल समझ रही है, दे दे
दे वेरी रिसेप्टिव, ठीक है ना, आप कॉल करके उन्हें बता देते हो ये सीन था वो सीन था, मगर स्टिल ट्राई कि आप ट्राई नहीं, यानी ये उनका रूल है कि तीनों एग्जाम्स आपके वैलिड हों और फिर आप जीएमसी के लिए अप्लाई करें. Right. Okay. So you need to So it's complete like everything a in tough the plan. race. I mean, because in around 3 years, you have to give all three exams and clear them as well. देखो पहले तो लोग प्लेब वन प्लेब टू 7 से 8 माह में कर लेते थे. प्लेब वन की सीट्स रेडिली अवेलेबल थी, प्लेब टू की भी रेडिली अवेलेबल थी. जब से 2.5-3 साल से ना, अभी प्लेब वन की सीट्स ओपन हुई है पिछले दिनों, जून किसी डेट को हुई थी, और वो फिर अगले सारे साल की बुक हो गई. शायद अभी दोबारा ओपन हो, वो करते हैं एंड में दिसंबर में दोबारा ओपन करें, मगर अब कोविड के बाद सिर्फ सीट्स की वजह से ये पाथवे लंबा हो चुका है. जो मेरा आप खुद देख लो, मेरे प्लेब वन और प्लेब टू के दरमियान ऑलमोस्ट 1.5 साल का गैप है. कभी इतना लंबा गैप नहीं लेते थे लोग, ठीक है, लोग विद इन 3-4 मंथ्स करते थे. प्लेब वन पास हुआ, वीजा के लिए अप्लाई करते थे, डेट ले लेते थे, मगर अब पाथवे लंबा हो चुका है. तो सारे लोग जिनका अभी प्लेब वन है या प्लेब टू है, तो उसको प्लीज आप सीरियस होके दे दें, क्योंकि यू नेवर नो आपको अगली सीट शायद काफी लेट मिले और फजूल में आप बैठ के वेट करते रहे. तो ये आप जरूर इस बात का ध्यान रखना कि आप सीरियस होके उस एग्जाम को दे दें, क्योंकि सीट्स का पता नहीं. We have a That's question really in true. the comment section. So, according to OET, is this valid for 2 years or 3 years? नहीं, People इट्स just want to प्लेब know. के लिए इट्स फॉर 3 इयर्स, For यानी 3 years, okay. अभी तक जो कर रहे हैं, यानी जिन बच्चों ने ओईटी दिया हुआ है और अभी वो जीएमसी के Super. लिए कहीं अप्लाई कर रहे हैं, तो अभी तक वो 3 साल के लिए ही वैलिड है, ठीक है. अब वो तीन Right. साल के लिए कर दिए. पिछले सितंबर में या अक्टूबर में ये निकाला था नोटिफिकेशन, मेरा खुद मैं अप्लाई करूँ तो 3 साल पे करूँ. Right. Okay. Perfect. Right. Perfect. So, Aruba. enough of the talking about the process. Tell us about what exactly PLAB is like, about like the exam, the preparation. What can the resources be? How much time one needs to prepare for the exams? And yeah, everything about it. प्लेव वन के लिए कंपेटिटिव हो रहा है प्लेव वन प्लेव टू दोनों, क्योंकि बहुत से बच्चे जब इधर आते हैं तो एग्जाम कंपेटिटिव हो जाता है. खुद ही प्लेव वन के लिए आई वुड से 3 मंथ्स. अगर आप जॉब नहीं कर रहे तो मे बी यू कैन डू इट इन 2 मंथ्स एज वेल, मगर 3 मंथ्स टू बी ऑन द सेफर साइड. और जो मटेरियल है और जो मैं बहुत से लोगों कहता हूँ, और आई थिंक ये पक्का मटेरियल है, ये करना चाहिए, दैट्स प्लेब कीज. आप प्लेब कीज से एक टॉपिक पढ़ें, लेट्स से आपने कार्डियो प्लेब कीज से पढ़ा, ठीक है, और फिर आप प्लेबेबल की सब्सक्रिप्शन लें और प्लेबेबल से उसके सारे क्वेश्चंस सॉल्व करें, और उसके अलावा जितनी उसकी एक्सप्लेनेशंस आ रही है उसे भी याद करें, ठीक है. और एटलीस्ट आप ये दोनों चीज़ें 2 दफ़ा करें. अब प्लेबेबल भी अपने क्वेश्चंस बढ़ाई जा रहा है, लास्ट टाइम उसके 25 या 26 या 2700 क्वेश्चंस हो चुके हैं. स्टिल प्लेब वन इज ईजियर, ठीक है, आपको 180 में से 117 चाहिए होते हैं मार्क्स, लास्ट टाइम तक यही थे, ठीक है, 117 या 115, एक नंबर का एक मार्क, ठीक है. तो आपको आप कर लेते हो अगर आपने अच्छी तरह 2 दफ़ा पढ़ा हो, डिपेंडिंग के जो ऑप्शंस हैं आपको पता हो वो क्यों गलत हैं, ठीक है, और जो आप लगा रहे हो आपको पता हो वो क्यों ठीक है. एलिमिनेशन आप सारी कर सको एक एक ऑप्शन की, और इसी इसके अलावा या मिनिमम 3 मंथ्स, मे बी गिव अ मॉक और टू, एक आधे मॉक दे दो आपको पता चल जाए आपका हो. अगर प्लेब वन के लिए भी 3 मंथ्स, और टॉकिंग अबाउट प्लेब टू, प्लेब टू के लिए आप कोई भी कोर्स लेते हो, मैंने एक अकेडमी का लिया था, ठीक है, तो उसमें वो 4 महीने का आपको कोर्स देते हैं. इवन तो मैंने 3 महीने पहले लिया था. तो इसका क्या मतलब, इसका मतलब ये है कि जो सारे एक्सपर्ट्स हैं दे बिलीव कि यार प्लेब टू की तैयारी 4 महीने में होनी चाहिए. इट डज नॉट मीन व्हेन आई से 4 मंथ्स कि आप रोजाना 6-6 घंटे पढ़ो. प्लेब वन में 3 मंथ्स के लिए रोजाना 2-3 घंटे पढ़ो, मगर प्लेब टू इज मोर अबाउट गेटिंग यूज टू कि आपने बोलना कैसे, आपने जाना क्या, आपने करना क्या है. इट्स वेरी लेस अबाउट नॉलेज. प्लेब टू इज नॉट अबाउट नॉलेज, ठीक है ना. तो 4 महीने इसलिए कि मे बी 4 महीने पहले आप कोर्स ले लो अकेडमी का, 10 दिन का, यू गेट टू नो कि आपको असेस किस चीज में करना है, ठीक है. फिर आप खुद ही किसी के साथ डेली घंटा ही प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि देखो अगर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स लैकिंग हैं तो वो विद इन 20 डेज इंप्रूव नहीं हो सकते, उसको टाइम लगेगा, ठीक है ना. विद इन 20 डेज आप एकदम ऐसे अपने जेस्टर्स हाथों के और एकदम सुनने इस तरह नहीं कर सकते, आपको उसको चेंज करने में बिल्कुल 2-3 माह लगेंगे, ठीक है. अगर अगर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर हैं पहले से, तो बहुत से बच्चे तो 1 महीने में 2 हफ्ते में भी कर लेते हैं. दे जस्ट गो थ्रू ऑल द जो होते हैं केसेस होते हैं, सिनेरियोज जो पड़े होते हैं 300-400, और उन्हें कम्युनिकेट करना आता है. तो ऑन द सेफर साइड
आप 4 months का रखें, ठीक है? ये मेरे से जो पास हुए थे मेरे सीनियर्स, उन्होंने भी मुझे कहा था। मैंने 4 months करते करते 3 months कर लिया, ठीक है? और एंड में हमें भी एहसास हुआ कि शायद ज्यादा कर लेते हैं, क्योंकि 3 महीने में हम जॉब कर रहे हैं, हम सारा टाइम पढ़ते नहीं थे, ठीक है? बीच में कुछ दिन मिस हो जाते थे। फिर बीच में एक बड़ा बात आती है वीजा की। आप वीजा लगवाते हो, तो जो वीजा लगवाते हो आपके दिन जाया होते हैं, वो 3 महीने से 2.5 महीने हो जाता है खुद ही, ठीक है ना? तो इसलिए प्लैब 2 3 months एंड एटलीस्ट 4 months, और प्लैब 1 3 months। Okay, That's the right. other thing is like people still want to know, they don't know the difference. Like they know you've talked about the communication. Is there like a course difference between Pleb 1 and Pleb 2? Like just a USMLE mein basic science and clinical step 2 mein aata hai. So is that sort of scenario in Pleb as well? क्या प्लेब 1 जो है वो एमसीक्यूज बेस्ड है, उसमें एमसीक्यूज आ रहे हैं, ठीक है, रिटर्न है। आप प्लेब ठीक है. 1 उसमें 180 क्वेश्चंस आते हैं, 180 मिनट्स में करने हैं, ठीक है? आप करके पास हो गए, आपके पास प्लेब 1 में आपके अगर पासिंग मार्क्स लेट्स से 117 है, आपने 150 लिए हैं, 120 लिए हैं, इट डज नॉट मैटर, आप पास हो। उसकी वजह से आपको ज्यादा अच्छी जगह रेजिडेंसी यानी कम अच्छी जगह नहीं मिलेगी, इसका कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है? प्लेब 2 क्या है? प्लेब 2 एक ओएसपी बेस्ड है, ठीक है? जैसे आप एग्जाम नहीं देते अपने एनाटमी का, या आप पेशेंट और हिस्ट्री टेकिंग वाला सीन होता है सारा, तो प्लैब 2 वो है। और उसका कोर्स क्या है, ठीक है? उसका कोर्स इनफैक्ट मेरे पास बुक है यार, मैं दिखा भी देता हूँ। प्लैब 2 यानी इस तरह की बुक होती Wow. है एकेडमीज की, तो ये कोर्स होता है। और कोर्स में अब क्या है कि क्वेश्चंस लिखे हैं, बस क्वेश्चंस कौन से लिखे हैं, हिस्ट्री टेकिंग के, ठीक है? आपके पास एक सिनेरियो आता है प्लैब 2 में कि आपके बाहर लिखा होगा एग्जामिनेशन हॉल में, हाइपोथेटिकली मैं बात करूं, मॉक में लिखा होता है, चलो आप किसी भी एकेडमी में जाओ कि वहां लिखा होता है कि अंदर एक पेशेंट है, उसका नाम जॉन है, वो 60 ईयर्स ओल्ड है, उसकी कुछ कंप्लेन्स हैं, ठीक है? आप उन्हें देखें, या तो वो ये लिख देंगे, अब आप ओपन एंडेड, अब आप खड़े हो बस, ठीक है, अंदर जाके पता चलता। या फिर लिखा होता है अंदर जॉन है, 60 ईयर्स ओल्ड, हिस्ट्री ऑफ एस्थमा थी, ठीक है? अभी वो दोबारा आया, उसको फीवर है, और साथ साथ उसको बहुत ज्यादा कफ भी हो रही है, और उसका एज लिखा होगा, और साथ में भी लिखा होगा कि वो मेडिसिन कौन सी ले रहे हैं, और नीचे लिखा होगा कि आप जाके असेस द पेशेंट, टेक रेलिवेंट हिस्ट्री और एग्जामिन द पेशेंट, ये भी लिखा होगा, ठीक है? तो अब आपने जाके उससे बात करनी है, आपने उसको असेस में यही आपने निकालना है उसको, अब क्या मसला चल रहा है, ठीक है? एग्जेसरबेशन तो नहीं होगी, और फिर आप जो एग्जामिन करते हो, यू नेवर डू इट ऑन द पेशेंट, मैनिक्विन्स होते हैं, मैनिक्विन्स मतलब वहां पुतले पड़े होते हैं, आप उसके ऊपर ही एग्जामिन राइट करते हो, आप कभी भी पेशेंट को वहां पे टच नहीं कर रहे, और वो पेशेंट पेशेंट नहीं होता, वो एक एक्टर होता है, मॉक एक्टर्स होते हैं वहां पे, तो राइट आपको वहां जाके एक्टिंग करनी होती है। सामने एक्टर बैठा है, आप भी एक्टर हो, उसको सच में दर्द नहीं हो रही, वो एक्टिंग कर रहा है, आपको भी सच में दुख नहीं हो रहा, आप भी एक्टिंग कर रहे हो कि मुझे बहुत दुख है, मुझे दर्द हो सही रहा बात है है। तो आप ये एंड दैट्स दिखाओ, वेयर द एक्टिंग करियर प्लेज द रोल क्या मेरी अम्मी ने मुझे कहा था जब वेन शी आस्क के यार एग्जाम है किस चीज का, यानी कि अम्मी जरा ऐसे एक्टिंग वगैरह कर रही थी, कहती अब तुम्हारा ये पास ना होना तो फायदा नहीं तुम्हारा कोई भी जो तुम करते आए हो, तो मैंने कहा ये अल्लाह करे ये पास हो जाए। और इसमें होता है अब प्लैब 2 बहुत मुझे भी नहीं पता था, मगर अभी अगर जो देख रहे हैं मेडिकल स्टूडेंट्स, 3 चीजों में असेस होता है। 12 मार्क का एक स्टेशन है जॉन का, उसमें 4 नंबर होते हैं आपके कम्युनिकेशन के, जस्ट आप उससे अच्छे तरीके से बात कर रहे हो तो आपको 4 नंबर मिल, 4 में से 4 मिल सकते हैं। 4 नंबर होते हैं आपके हिस्ट्री टेकिंग के, और 4 नंबर होते हैं आपकी मैनेजमेंट के, ठीक है? ऐसे स्टेशंस होते हैं, हुए हुए हैं बच्चों के साथ, मेरे साथ भी हुए हैं, जहां आपको कभी कभी एक स्टेशन है उसमें आपको 4 में से 4 कम्युनिकेशन में मिल जाते हैं, क्योंकि आप बातें बड़ी अच्छी कर रहे हो, मगर आपको मैनेजमेंट में 0 मिला हुआ है कि आपने उसको हल नहीं बताया, हिस्ट्री टेकिंग में उसने 2 दे दी है और आप पास हो, ठीक है? तो ऐसे भी होता है। तो आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर करें, आप पेशेंट से बात करते हैं तो अच्छे तरीके से करें, एम्पथी दिखाएं, यूके वाले केयर अबाउट एम्पथी, दे वांट यू टू फील कि जो पेशेंट को दर्द हो रहा है, तो आप कोशिश करें, अभी आप जाते हैं हॉस्पिटल जाते हैं, तो अगर पेशेंट कहता है कि डॉक्टर साहब मैनू इतने दर्द हो रही है, तो उसे एकदम इग्नोर ना कर दें कि अच्छा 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 तुम आए दसो तुम्हारे सारे क्यों दर्द हो रही, तो आप कहें हाँ देख सकता हूँ कहाँ पे दर्द हो रही है, अभी हम इसके बारे में बात करेंगे, पहले आपके सर के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है? टॉक लाइक दिस, ये सख्त लहजा पाकिस्तानियों को अक्सर वहां उड़ा देता है। दैट इज ट्रू. और यहाँ पे तो काफी पाकिस्तान में तो होता ही रहता है ऐसे ही, कभी तो कुछ प्रिटेंड भी करते हैं, आपको दुख हो रहा है, ओके ठीक है. We are getting a lot of questions. We're gonna move away from the plan for a bit about UKMLE. So, or ML, yeah, UKMLE. Could you shed some light about that
as it's a fairly new topic, I believe. मैंने यूके एमएलई के बारे में पढ़ा था और उनका एक पूरा फ्लो चार्ट था कि क्या उनके टेस्ट का क्राइटेरिया है और क्या उनका पूरा अंदर सीन होगा, कैसे उन्होंने लेना है. तो इट वाज उसके उसका पाथवे वाज लाइक प्लेब 1 प्लेब 2. पहला लिखा हुआ था कि दे विल बी जजिंग यू ऑन थ्योरेटिकल नॉलेज, दैट इज प्लेब 1. दूसरा लिखा था कि जो यूके एमएलई पार्ट 2 होगा, दे विल बी जजिंग यू ऑन सिनेरियो बेस्ड या ओएससी बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है ना, या रियल लाइफ. तो वो प्लेब 2 है. तो मुझे पर्सनली ये लगता है शायद दे आर जस्ट चेंजिंग द नेम. इट्स नॉट गोना बी अ ड्रास्टिक चेंज कि जहां सब कुछ ऊंच नीच हो जाए और लोग कहें यार ऐसे तो पहले नहीं था. डेफिनेटली शायद 180 मार्क्स हैं वो 200 कर दें, वो 150 कर दें. अभी स्टेशन 16 आते हैं प्लेब 2 में, शायद वो 14 कर दें, 18 कर दें, मगर वो आपका मेथड सेम रहेगा. मे बी अक्सर लोग दुनिया के साथ चलने के लिए नाम चेंज कर देते हैं. दिस इज व्हाट आई हैव हर्ड फ्रॉम द सीनियर्स एज वेल हु आर वर्किंग इन यूके, क्या यूके एमएलई इज मोर लाइक वो नाम चेंज कर रहे हैं. अंदर से मवाद ऐसे ड्रास्टिकली चेंज अभी तक नजर होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है ना, चेंज होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा. तो जो लोग इस चीज से डर रहे हैं कि यूके एमएलई आ जाएगा क्या हो जाएगा, तो आप ना डरें, आप चलते रहे पाथवे में, वो सेम ही रहेगा, नाम चेंज होगा, अभी तक यही नजर आया. Yeah, because we were getting a lot of questions about that, and I guess another question is it's the most common question: what is the cost of doing it all? How much does it take? The price, the price check of completing these exams. यार देखो बिल्कुल ही कोई अगर कॉपी पेंसिल आप में से बैठ के यानी जो भी देख रहे हैं, मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ. आपको 80,000 का हो रहा है, ठीक है. उसका मटेरियल आपको 15,000 का मिल जाएगा, ठीक है, यानी आपका 95,000 का ओईटी हो गया, ठीक है. फिर उसके बाद आप पास हुआ, अब आपका प्लेब 1 हो रहा है 60,000 का, उसका मटेरियल आपको 20,000 का मिलेगा. प्लेबेबल 7 मॉक वगैरह 15 से 20,000, ठीक है. तो ये कितने हो गए, ऑलमोस्ट हो गए 1,70,000 हो गए, ठीक है. आपका 1,70,000 में आपका ओईटी और प्लेब 1 हो गया. फिर आता है प्लेब 2. प्लेब 2 इज £989 या समथिंग, मेरे 2,20,000 कटे थे, ठीक है. 2,20,000 का प्लेब 2 का एग्जाम आप रजिस्टर करवाते हो. आपकी बाद में वहाँ अगर एक महीना पहले जाना होता है, यानी जाओ बेशक हफ्ता पहले चले जाओ कोई मसला नहीं, मगर रिकमेंडेड ये एक महीना पहले चले जाओ अकेडमी के साथ, उधर भी प्रैक्टिस कर लो. उधर आपका रहने वगैरह में खाने पीने में कोई 2.5 लाख रुपया लग गया, ठीक है. और फिर आपका टिकट वगैरह में 1.5 लाख रुपया लग गया, और फिर आपका वीज़ा प्रोसेस में भी कुछ लग गया, तो ऑलमोस्ट, और आपका अकेडमी में भी 1 लाख रुपया लग गया, 1,20,000, तो 7.5 लाख, 7,50,000 आपका प्लेब 2 में लग जाता है. मगर ये बल्क में नहीं लगता, ठीक है, ये लगता है ओवर द पीरियड ऑफ 4 मंथ्स, ठीक है. आप इस तरह ना घबराएं कि ओहो 7.5 लाख होगा तो मैं प्लेब 2 करूंगा. बल्क में थोड़ी लग रहा है टिकट, आपने कोर्स 4 महीने पहले लिया, इसकी ये भी तो आप रैशनैलिटी देखें ना. आपने 1,20,000 का पहले कोर्स ले लिया, एग्जाम आपने 6-7 महीने पहले का बुक करवाया हुआ है, कोर्स आपने 4 महीने पहले लिया, टिकट्स आपने 2 महीने पहले ली, अकोमोडेशन आपने मौके में लगाई, तो ये पूरा प्लेब 1 प्लेब 2 ओईटी आपका देख लो 7.5 लाख और 1,70,000, ऑलमोस्ट 9.5 लाख कर लो, 9.5 लाख में आपका हो जाता है. मगर देन अगेन ये ओवर द पीरियड ऑफ 2 इयर्स लग रहा है, बल्क में नहीं लग रहा, ठीक है. या दैट्स आई थिंक द क्वेश्चन वेल आंसर्ड. आई वांट टू आस्क बिकॉज़ हैविंग टॉक्ड अबाउट यूके एमली, आई वांट टू ब्रिंग समथिंग यूएस एमली रिलेटेड. व्हाई डिड यू चूज टू गो फॉर प्लेब पाथवे, व्हाई नॉट यूएस एमली, व्हाई नॉट कनाडा, व्हाई नॉट इवन मिडल ईस्ट, व्हाई ओनली यूके? कनाडा का तो मुझे शायद, कनाडा वाले तो आईएमजी को लेते ही नहीं है, ठीक है, वो कहते हैं कि आप यहीं से मेडिकल करो. और ऑस्ट्रेलिया में बहुत टफ है और इट्स वेरी एक्सपेंसिव. ऑस्ट्रेलिया का जो तीसरा स्टेप होता है उसका एग्जाम इज ऑलमोस्ट $3,000 उनके, जो कि पाकिस्तानी 4.5-6 लाख बनते हैं, और उसका पासिंग रेशो 17% है, ठीक है, 17% उसका पासिंग. आप अभी चेक कर सकते हैं गूगल में जाके उनका जो फाइनल स्टेप होता है, ठीक है, जो थर्ड स्टेप होता है. और टॉकिंग अबाउट एमएलई और प्लेब, अक्सर बच्चे ही बातें करते रहते हैं. ये एमएलई इसलिए नहीं दिया कि इनिशियली आई थॉट इट वाज वेरी एक्सपेंसिव, ठीक है. मैं जब जॉब कर रहा था, मैं ग्रेजुएट हूँ, मैंने कहा यार ये बहुत एक्सपेंसिव है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट शायद 20-25 लाख का खर्चा आ रहा है, मैं नहीं कर सकता. मगर देन अगेन ये एक सोच सही नहीं थी, क्योंकि 20-25 लाख का इकट्ठा खर्चा नहीं आ रहा था, ओवर द पीरियड ऑफ 2 इयर्स आ रहा था, ठीक है ना. ये आपको सोचती है यार आपका पहला खर्चा तो सिर्फ स्टेप 1 का था ना, तो खैर उस वक्त ये बातें नहीं सोची कि अच्छा यार चलो हमने कहा प्लेब करते हैं क्योंकि मैं इतना पढ़ना नहीं चाह रहा और मैं जॉब कर रहा हूँ और मैं शायद कुछ और भी करना चाह रहा हूँ, तो मुझे प्लेब 1 सूट हो, प्लेब का जर्नी. तो फिर मैंने ये सोच के ही प्लेब किया था कि मुझे लगता है कि मुझे
लाइफ, सोशल लाइफ, वर्क लाइफ बैलेंस बेहतर मिलेगा लैब में और मैं बाकी कुछ कर सकता हूँ. और फनी साइड इसकी ये है कि व्हेन आई वाज इन मालदीव्स आई स्टार्टेड स्टडिंग फॉर स्टेप वन. मेरे पास वहाँ बहुत टाइम था, मैं बोर्ड एंड बियॉन्ड्स के लेक्चर्स ले रहा था, मैं फर्स्ट एड भी पढ़ रहा था, मैंने ऑलमोस्ट सारे सिस्टम्स खत्म कर लिए थे. और फिर जो मेरा वीडियो मेकिंग का था वो पीक पे चला गया कि मुझे वीडियो मेकिंग को ज़्यादा टाइम देना पड़ रहा था. और दिस इज समथिंग आई एंजॉय एंड आई एंजॉयड बैक देन एज वेल. साल पहले कि मैंने कहा मुझे यहाँ से मज़ा आ रहा है, अगर मैं कुछ भी कमा रहा हूँ वीडियो मेकिंग से या कुछ भी कह रहा हूँ तो मुझे उस चीज़ का ज़्यादा मज़ा आ रहा है. तो देन आई मैंने खुद सोचा कि मुझे किस चीज़ से पैसे कमाने, क्या मैंने सिर्फ, क्योंकि व्हेन यू आर डूइंग एमएलई, हमजा कुड टेल दैट एज वेल, यू हैव टू बी वेरी डेडिकेटेड. ठीक है, आपको ये नहीं कहोगे, ये जो लोग कहते हैं ना एमएलई कर लो फिर बेशक जो मर्जी करते रहना, तो आई वुड से अगर आपने एमएलई किया है तो आप फिर अच्छे डॉक्टर एक्सीलेंस की तरफ जा रहे हो, तो गो फॉर दैट. ठीक है, आप अगर उधर जाके इतने कम्पेटिटिव माहौल में जाके समझो नहीं फिर मैं जाके फुटबॉलर बन जाऊंगा, नहीं ऐसे ऐसे आई डोंट नो, हो सकता है, मुझे तो नहीं पता, मगर फिर आप इतने कम्पेटिटिव माहौल में कहोगे मैंने रिसर्च करनी है, मैंने आगे सब स्पेशलिटी करनी है, तो आई वेंट फॉर द लेस कम्पेटिटिव माहौल जहाँ मैं कुछ और भी कर सकता हूँ अपने लिए. तो मैं जब वीडियोज कर रहा था और फिर मुझे एहसास हुआ कि यार ये लोग कहते थे कि 2 साल एमएलई के लिए पढ़ लो उसके बाद वीडियोज वगैरह कर लेना अगर तुमने एमएलई करना है, तो मुझे एहसास हुआ नहीं यार मैं तो नहीं कर सकता ये, मैं चाहता हूँ कि मैं प्लैप करूँ और साथ साथ मैं ये वीडियो मेकिंग या बिजनेस की तरफ जाऊँ. तो दैट्स व्हाई आई वेंट फॉर प्लैप, कि मुझे ये लगा. हालांकि अब जो मेरे से पूछता है तो मैं कहता हूँ कि अब हमजा वैसे जरूर बताना, अब आई थिंक कंसिडरिंग के स्टेप जो है 2 वो बाहर जाके नहीं देना होता, सीएस अब बाहर जाके खत्म हो गया. They turned step 1 to pass and fail, they've done step 2 to अब step 2 ही देखते हैं, step 2 सीएस भी चला गया, तो they want to check clinical skills. मैं यही कह रहा हूँ, तो इसमें मुझे ये बताओ कि अब तो जो जो अक्सर लोग बजट की तरफ से पीछे हो जाते हैं स्टेप में, तो अब तो बजट ऑलमोस्ट टच नहीं हो रहा प्लैब और एमएलई का, बराबर होता है. हाँ, सिर्फ एमएलई का एक है कि जब आप अप्लाई करते हो उसके लिए मैच के लिए तो वहाँ आपका अलग, मेरे ख्याल से कोई 8-10 कितने लाख लगता है अप्लाई के लिए मैच करते जब आप एप्लीकेशन भेजने में काफी पैसे लग जाते हैं, कभी 3,000 आप दे रहे हो कभी 4,000 डॉलर्स में, तो वो वहां से आपका एडिशनल लग जाता है. तो अब इट्स लाइक प्लैब 10 लाख का हुआ है तो एमएलई टोटल मिलाकर 20 लाख का हुआ है. तो खैर, द रीजन आई वेंट फॉर प्लैब वाज कि मुझे एहसास हुआ कि मुझे वहां वर्क लाइफ बैलेंस अच्छा मिल जाएगा, तो आई वेंट फॉर प्लैब. सो इट्स बेसिकली लाइक द बजट is still there and still the difference is still there between the PLAB and USM Lee. So yeah, PLAB can be a very good option. So Dr. Ali, please tell us about what were your publications ke baare mein batayega, apne elective experiences ke baare mein, what basically set you apart as a candidate for a PLAB, because out of all of the candidates who must have applied, a lot of must have been rejected as well. What set you apart? What do you think? हाँ भी फर्क है MLE और PLAB का, कि जो PLAB 1, PLAB 2 हमें पास करने होते हैं, हमने पीछे रिसर्चेस की हैं, नहीं कि कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता. ठीक है, हमें जॉब के लिए हम अप्लाई कर रहे होते हैं तो हमें रिसर्चेस की हैं, ठीक है, उसकी बेस पे हम स्टैंड आउट कर जाते हैं, मगर इतना बड़ा सीन नहीं होता है एज कम्पेयर टू MLE. ठीक है, बच्चे वैसे ही प्लैब में देखते हैं कि आपका एक्सपीरियंस कितना है, आपने कितने साल काम किया, कौन से हॉस्पिटल में किया, पाकिस्तान के आप कितने पेशेंट्स को संभालते रहे, क्योंकि वो आपको एज ए मेडिकल ऑफिसर पहले बुलाते हैं और वो चेक करते हैं कि अच्छा बच्चा इधर आके हमारे पेशेंट्स को संभाल पाएगा नहीं संभाल पाएगा, इसको बेसिक्स एमरजेंसीज जो है वो डील करनी आती है नहीं आती, इतना इंडिपेंडेंट हो. मैंने जो पब्लिकेशंस थी, मैंने डायरेक्टली एक तो वही जो हम फोर्थ ईयर में करते हैं फजूल सी कम्युनिटी मेडिसिन की, वो की थी. उसके बाद 2 की थी मैंने, वो मेरे एमएलई वाले दोस्त ही थे, उनके साथ की, मैंने सीवी में लिखी हुई. ठीक है, फिर मैंने इलेक्टिव्स किया था यूके से, उसे ऑब्जर्वरशिप कहते हैं, मैंने वो प्लैब की एग्जाम के बाद किया था. और बहुत से बच्चे मेरे से पूछते रहे कि ये कैसे मिलता है कैसे मिलता है, तो मैं कहता हूँ कि ये मिलता है सिफारिश से. ठीक है, आपका कोई ना कोई मिला हो. मेरी कजन मैं कहते कैसे मिलेगा कैसे मिलेगा, मेरी कजन कंसल्टेंट थी तो मैंने उनसे कहा कि अगर कुछ हो सकता है, शी इज लाइक ओके मैं कर देती हूँ. मगर आप ये भी कर सकते हो, अगर आपका कोई कजन कजन कंसल्टेंट नहीं है तो आपके दोस्त तो कहीं गए होंगे सीनियर्स, अगर आपकी उनसे सलाम दो अच्छी है. तो मेरे कुछ दोस्त थे वो भी ट्राई कर रहे थे,
लेट हो गया था जब मैं वापस आया, तो मुझे वहां से भी ईमेल आ गई कि आप इधर भी आ जाओ इलेक्टिव्स के लिए, मगर मैं वापस आ चुका हुआ था। तो जो इलेक्टिव्स होते हैं आपकी सीवी को हमेशा स्टैंड आउट कर देते हैं बाकियों की निस्बत, मगर ये ऐसा फर्क नहीं डालेंगे कि अगर किसी ने इलेक्टिव्स, मैं यूके की बात कर रहा हूँ, नहीं किए हुए या किसी की पब्लिकेशंस कम है तो उसको जॉब नहीं मिलेगी। आई हैव सीन पीपल गेटिंग जॉब्स जिन्होंने कुछ भी नहीं किया। वन ऑफ माई फ्रेंड्स, उसने सिर्फ साइकाइट्री में काम किया था, सिर्फ साइकाइट्री में, उसको 8-9 महीने बाद जॉब मिल गई इवेंचुअली, वो भी उसको बाहर साइकाइट्री में मिली, उसकी कोई पब्लिकेशंस नहीं थी, कुछ नहीं थी, ठीक है। मगर हाँ यार, मैं इधर एक चीज ऐड करूंगा, हर कोई अपनी सीवी प्यारी बनाता है, हमने भी बनाई है कि सीवी में आप ऐड सही करते हो बात है। पब्लिकेशन, यू इवन ऐड वर्कशॉप्स, ठीक है, मैंने जो ली हुई है, यू ऐड व्हाट यू हैव डन इन योर कॉलेज लाइफ, आप सब कुछ ऐड करते हो ताकि देखने वाला कहे अच्छा यार ये काम शाम करता रहा है। मगर पॉइंट कहने का ये है कि लैब में ऐसे नहीं है कि अगर आपने कुछ ना किया हो तो आपको वो बिल्कुल नहीं घास डालेंगे, आपके एक्सपीरियंस में ही पाकिस्तान के वो जॉब दे देते हैं। One more thing of speaking of plab back That's again, amazing. like where else is it accepted in? Like, is it just UK or there's other countries that take plab as well? नहीं, दे एक्सेप्ट प्लेब, आप प्लेब कर लो तो आप वहाँ एक्सेप्टेंस आ जाती है। दिस इज व्हाट यू आर आस्किंग? I'm asking like what other countries accept it? जैसे US हाँ, MLEs of US के लिए होता है, कहीं और नहीं होता है. Is plab just for UK या कहीं और countries में भी accept करते हैं, और आपने ये examination दिया हो? जो प्लेब का पाथवे, जहाँ तक मुझे पता है और जो मेरे प्लान्स में है, ठीक है, प्लेब 1, प्लेब 2 आप पास कर लेते हो तो आपको जीएमसी की, यानी आप यूके में ही रजिस्टर्ड हो, आप कहीं और नहीं रजिस्ट्रेशन करवा सकते, या आयरलैंड, ठीक है, आप आयरलैंड में काम कर सकते हो, ठीक है, सेम है, आप आयरलैंड में तो विदाउट प्लेब भी कर सकते हो, आप डायरेक्टली अपनी सीवी डालो वहां पे, उनके पोर्टल में बनाओ, तो आपको 5, 6, 7 महीने बाद अमूमन आ जाती है, आजकल थोड़ा सा लेट आ रही है। मगर वंस यू हैव डन सम पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन या आपने कुछ थोड़ी देर काम कर लिया, तो आपका ऑस्ट्रेलिया का रूट ओपन हो जाता है। आई नो पीपल हु गोन टू ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि जो प्लेब का जो जीपीशिप है या कुछ प्रोग्राम्स हैं, वो फिर आप ऑस्ट्रेलिया का रूट आपका ओपन हो जाता है। और रिगार्डलेस अगर आप स्पेशलाइजेशन कहीं से भी कर लो, आई थिंक यूएसए कर लो, यूके से कर लो, उसके बाद तो आपके सारे पाथवेज ओपन हो जाते हैं, मगर प्लेब से आपका यूके का ही पाथवे ऑन होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपके पास डीएमसी की रजिस्ट्रेशन है तो आप साउथ कोरिया अप्लाई करो, ऐसे नहीं हो सकता। सही सही बात है. एंड स्पीकिंग ऑफ विच, lot of go ahead Aruba go for it. आई वॉन्टेड टू से दैट अप टिल नाउ आपने जितना भी बताया प्लाव इज अभी तक तो आसान ही लग रहा है. वेयर डिड यू फेस द हार्डशिप? यार प्लेब 2 जो है वो थोड़ा सा अनसर्टेन है, मेरे साथ काफी लोग जो गए थे दे कुड नॉट मेक इट, इवन सो दे वर प्रीटी गुड एट इट। कंपैरेटिवली लड़के रह जाते हैं और लड़कियां प्लेब 2 क्लियर कर रही थी कंपैरेटिवली, एंड दिस इज व्हाट इवन एकेडमी में भी जो हमें पढ़ा रहा था डॉक्टर अंकुर थे, ही सेड कि लड़कों की टोन में एम्पथी नहीं होती, ठीक है, एक रोबोट लग रहे होते हैं बोलते हैं, तो एक्सेंट की बात नहीं है ना, बात वोकेबलरी की है, बात फील करने की है या उसको कन्वर्जेशन कैरी करने की, आगे लेके जाने की है। तो वो कहते हैं कि अक्सर लड़के रह जाते हैं इवन तो उनकी तैयारी अच्छी होती है, तो प्लेब 2 एक हर्डल होता है, मगर बच्चे वो भी दूसरी अटेम्प्ट में क्लियर कर लेते हैं। देखो जो एमएलई है आप उसमें स्टेप 1 आप एक दफा दे दो, आप दोबारा नहीं दे सकते ना हमजा? इफ यू पास देन यू आप दोबारा नहीं दे सकते. फेलिंग में ठीक अटेम्प्ट्स हैं, मगर पास है, में हाँ, आप और दोबारा नहीं दे स्टेप 2 में सकते. आपकी जितने मर्जी नंबर आ जाए आप दोबारा नहीं दे सकते, ठीक है, आप फिर भी दोबारा नहीं दे पास हो। सकते. हाँ, मगर प्लेब 1 प्लेब 2 में ये है कि बच्चे जब फेल हो जाते हैं तो वो दोबारा दे देते हैं, और वो उनकी सीवी में कोई एक डेंट भी नहीं डालता कि ये फेल हुआ, ठीक है, तो बस निकल जाते हैं। तो वन ऑफ द रीजंस के प्लेब 1 प्लेब 2 इवन बच्चे फेल भी कर रहे होते हैं मगर चुप करके वो दोबारा देते हैं और वो पास हो जाते हैं, और इट अपेरेंटली लुक्स ईजी, मगर जो बंदा प्लेब 2 के पास से गुजर रहा होता है, जब मैं था मेरे साथ दोस्त थे और ये बात आई थी कि अगर इतना ही स्ट्रेस लेना था तो एमएलई कर लेते, ठीक है, हम कहते हैं यार इतना ही सही बात स्ट्रेस लेना है कि यार तो एमएलई कर लेते, हम क्यों कर रहे हैं प्लेब, ठीक है, हम तो स्ट्रेस से भागे थे ना, तो स्ट्रेस तो उस वक्त स्ट्रेस भी आता है, बच्चे फेल भी होते हैं, मगर उन्हें पता होता है कि अच्छा दोबारा दे देंगे, ठीक है ना, पैसे इकट्ठे करके टाइम निकाल के। स्टेप वालों के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर होता है कि वो दोबारा नहीं दे सकते, उनके जितने नंबर आ गए फिर वो कहते हैं मैच मिल गया वरना फिर क्या काम। यही सीन है. दैट्स व्हाई यू हैव टू, इफ यू पास यू गॉट अ पास with high marks, otherwise it's इसलिए वो really डिले यही करते रहते हैं, टेंशन अक्सर होती है. कहते हैं नहीं है अगली विंडो ले लेते हैं, अगली ले लेते हैं, वो कहते हैं नहीं एक ही दफा देंगे अच्छा एग्जैक्टली देंगे,
क्या करते हैं, बच्चे डेट पहले लेते हैं, पढ़ाई बाद में शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ, स्टेप में सही तो बात लोग है। इतनी तैयारी कर रहे होते हैं, फिर प्लान पे उल्टा डेट मिल गई, चलो पढ़ाई शुरू करते हैं। I have one more question regarding PLAB, and then we'll move on from the topic. In your experience and in your personal opinion, when do you think someone should take a PLAB? Should they take it in their medical school year or like after they graduate? आप मेडिकल स्कूल में तो ले ही नहीं सकते, आपको ग्रेजुएट होना पड़ता है प्लेब के लिए, मुझे जहाँ तक पता है। मेडिकल आपको बहुत से बच्चों के जो टिपिकल पाथवे है वो अगर बहुत ही बच्चा लाइक है तो फाइनल ईयर में OIT दे दे, अगर उसने देना है, फिर आप सही है। हाउस जॉब में प्लेबोन दे दो। तो अगर बहुत से बच्चे जो अपनी लाइफ को इंजॉय करते हुए या हाउस जॉब इंजॉय करते काम कर रहे होते हैं, वो हाउस जॉब के दौरान देते हैं OIT, हाउस जॉब के एंड में कोई आसान रोटेशन रख के प्लेब वन देते हैं, और फिर जब वो खत्म हो जाती है हाउस जॉब, फिर प्लेब टू के लिए उन्होंने अप्लाई किया होता है, ये पहले इसमें चलो, फिर प्लेब टू देते हैं फौरन। और एक और इम्पोर्टेंट बात इसमें यह है कि आप हाउस जॉब करना बहुत जरूरी होता है प्लेब वालों के लिए। अगर आप हाउस जॉब नहीं करते तो फिर आपको बाहर एक और एक्स्ट्रा ईयर UK में लगाना पड़ता है, और उस एक्स्ट्रा ईयर के लिए जाने के लिए एक्सेप्टेंस के लिए वहाँ कॉम्पिटिशन है। तो हर बच्चा हाउस जॉब करता है, ठीक है, और वो इस चीज को एक्सेप्ट करते हैं, और आपको डायरेक्ट फाउंडेशन ईयर 2 से शुरू करते हैं वहाँ की जॉब, वरना आपको फाउंडेशन ईयर 1 भी वहाँ लगाना पड़ता है, और आई हर्ड कि वो मुश्किल हो जाता है लोगों के लिए। तो आप हाउस जॉब करें, आपने करनी करनी है, अगर आपको UK का पाथवे MLE वाले नहीं करते, उन्हें कोई मसला नहीं होता इस चीज से, तो आप करें हाउस जॉब, और आप हाउस जॉब के दौरान OIT दे दें, एंड में प्लेब वन दे दें, और फिर हाउस जॉब के बाद आप प्लेब टू दे दें। Okay, perfect, Okay, perfect. that's Over to you, Aruba. so. Walk us through the procedure of visa and how hard it is to get it, and tell us about two-tier visa, five-tier visa, and why sponsorship route can be a better option. मैंने अभी जब आप प्लेब टू के लिए जा रहे होते हो, आप तो विजिटिंग वीजा में जा रहे हो, ठीक है, तो मैंने तब कंसल्टेंट से वीज़ा लगवाया था। उसकी रीज़न ये थी कि मैं मालदीव से यहाँ आया था, और मुझे कुछ बैंक बैलेंस में इशू आ रहे थे कि मैं मालदीव्स का पैसा पाकिस्तान कैसे ट्रांसफ़र करूँ, बल्क में करूँ, क्या करूँ, कैसे शो करूँगा। तो फिर मैं कंसल्टेंट था, मैंने उसको ऑन बोर्ड लिया, पेमेंट वगैरह की, और फिर मैंने उससे सारा वीज़ा का सीन किया। मगर देखो यार, कराने के बाद एहसास हुआ इट वॉज नॉट डिफिकल्ट अगर आप कुछ करो। मेरा एक्स्ट्रा 40,000 कंसल्टेंट को लगा था, ठीक है, आप वो 40,000 सेव कर सकते हो अगर आपके पास हेल्पिंग सीनियर्स हैं, ठीक है, तो आपको पूरी आपकी स्टेटमेंट भी, ठीक है, आपका कवर लेटर जिसमें आपने एक्सप्लेन करना होता है कि आप क्यों जा रहे हो, क्या करने जा रहे हो, कितने दिन के लिए जा रहे हो, वो करवा देते हैं, और इट्स सिंपल लग जाता है। आपको ऑथेंटिक रीजन चाहिए होती है, वो है आपका प्लेब टू। आपको ऑथेंटिक बजट चाहिए होता है। लोग बच्चे कहते हैं बैंक में कितना पढ़ाओ, बैंक में 6-7 लाख पढ़ाओ तो भी आपका विजिटर वीजा लग जाता है। 6-7 लाख भी इनफ है, बस आपने जस्टिफाई करना है अपने लेटर में जो आप लिख रहे हो वीजा वालों को, कि ये 6-7 लाख का स्टे ही मैं कर रहा हूँ। ये नहीं कि आप वहां लिख रहे हो आप महीना रह रहा हूँ और 6 लाख रुपया है, फिर आपका रिजेक्ट हो जाएगा। नहीं, आपको मेरे पास 6 लाख रुपया है, ये मेरे मेरे लिखा हुआ था लिस्ट में, बताता हूँ कि मैंने लिखा मेरे पास 7-8 या जितना भी है मैंने रहना है। 21 अप्रैल को मेरा एग्जाम था, मैंने 4 दिन रहना है, ठीक है, हम ये लिखते हैं कि मैंने 4 दिन रहना है, ये मेरे 4 दिन का बजट है, आप वीजा दो। तो आपको वीजा जब मर्जी दे सकते हैं, उस 4 दिन से ही शुरू करवा सकते हैं, लगता तो आपका 6 महीने का है, या आपका बैक डेट से शुरू कर देते हैं। तो इट्स इजी, ठीक है। UK का वीजा डॉक्टर को मिलना इज इजी, ये एक मिथ है कि मुश्किल है, रिजेक्ट हो जाते हैं। जो रिजेक्ट होते हैं उनके ब्लंडर्स हैं, आप पढ़े, उन्होंने बहुत ब्लंडर्स किए हुए हैं। वो प्लेब टू की उन्होंने रजिस्ट्रेशन डेट नहीं डाली होती, उन्होंने बैंक बैलेंस शीट नहीं दिखाई होती अपनी, उनसे कोई PDF मिस हो गया होता है, और वो लिख के बताता है जब रिजेक्ट करता है ना कि आपका मैं इसलिए रिजेक्ट कर रहा हूँ, ये मसला है। US की तरह नहीं होता कि बस रिजेक्ट हो गया। तो इट्स इजी फॉर बिल्कुल डॉक्टर्स टू गेट वीजा फॉर प्लेब टू। बिल्कुल बिल्कुल। व्हाट इज द प्रोसीजर आफ्टर यू आर डन विद प्लैब वन एंड प्लैब टू? फिर उसके बाद वीजा का प्रोसेस, इफ यू आर वर्किंग एज अ डॉक्टर इन यूके, हाउ कैन यू इनवाइट योर फैमिली टू लिव देयर विद यू? व्हाट इज इट हार्ड, इज इट इजी? व्हाट इज ILR एंड देखो आप, How it plays role in getting UK nationality? Yes. आपको जो टीयर टू का वीजा मिलता है, जो वर्किंग वीजा होता है शुरू में, ठीक है, उसमें आपका स्पाउस वीजा साथ मिलता है, आप अपने स्पाउस को बुला सकते हो, ठीक है, आपकी फैमिली वीजा, ठीक है, आपको स्पाउस आप साथ बुला लेता है, इट्स इजी, ठीक है। मगर आप अपने अम्मी अब्बू को नहीं बुला पाते,
उस वीजा पे कि वो वहाँ के अंडर उन लॉ के अंडर हैं। वो अगर आते हैं मोस्टली तो वो विजिट वीजा पे ही आ रहे होते हैं। ठीक है, आप लिखो एप्लीकेशन कि हाँ मेरे अम्मी अबू हैं, मैं चाहता हूँ उनको बुलाया जाए यहाँ पे, परमानेंटली बुलाया जाए। मगर यूके वाले एक वेलफेयर स्टेट है, तो वो अक्सर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे होते बूढ़े लोगों की। ठीक है, वो कहते हैं नहीं, ये एक बर्डन बन जाएगा। तो अक्सर बच्चे जो कर रहे होते हैं वो उन्हें बुलाते हैं पहले 6 महीने के वीज़े पे। ठीक है, फिर वो वापस भेजते हैं अम्मी अबू को, फिर दोबारा वीज़ा अप्लाई करते हैं, फिर 3 साल का लग जाता है, फिर 5 साल का भी लग जाता है। ठीक है, तो वो इस तरह करके बुलाते रहते हैं कि आप आना जाना करते रहें, वो सही काम चल रहा होता है। और आयरल जो आपने बात की है, वो अगर आप 5 से 6 साल, मेरे कुछ अब 2-3 साल सीनियर जो लोग थे, 5 से 6 साल अगर आप यूके में काम करते हो और आप टैक्स दे रहे हो, उन्हें एक पर्टिकुलर अमाउंट होती है, वो मुझे नहीं पता कितने टैक्स की होती है, आपकी इनकम के मुताबिक होती है, आप दे रहे हो, तो आपको आयरल मिल जाता है। आपको उसको मिलने वाला है, मेरा एक दोस्त है उसको मिलने वाला है, इसको अगले साल मिलेगा। ठीक है, उसके बाद फिर आप अपना बिजनेस भी कर सकते हो। उसको भी वीडियोग्राफी का शौक था, तो वो कह रहा था मैं इसके बाद वीडियोग्राफी कर सकता हूँ। ठीक है, और अगर आपने एक और एक ऑफ टॉपिक बात है, अगर आपने साइड बिजनेस कोई करना होता है तो आप अपने स्पाउस को जब बुलाते हो तो स्पाउस के नाम पे करते हो, क्योंकि आपका जो वीज़ा है आप अपने वीज़े पे सिर्फ एज ए डॉक्टर कमा सकते हो, कुछ और काम नहीं कर सकते, तो अपने स्पाउस के नाम पे बाकी काम कर देते हो, तो आपको आयरल मिल जाता है। फिर आपको नेशनैलिटी भी लोगों को मिली जाती है इवेंचुअली, जो पासपोर्ट होता है, मगर आयरल तक मुझे पता है कि 5 साल बाद मिल जाता है। उसके बाद आप आना जाना जो मर्जी करो, आप साथ जो मर्जी बिजनेस शुरू करो, आप इन्वेस्ट करो, या 5 से 6 साल लगते हैं। So, I'm getting I also another. wanted to ask a question. Yes, please. Oh, okay. I'm just gonna cut it short. I'm getting another question from the audience. They keep messaging, and I'm trying to look on the board. What they want to ask about is, would you prefer taking the pleb exams after doing house job, or would you like what do you do in that gap between house job and applying and registering and going to the UK? They want to know what happens during that gap. प्लेब 2 के लिए जब अप्लाई कर रहे हैं हाउस जॉब के Yeah, बाहर। हाँ, right. इट डिपेंड्स। लेट्स इमेजिन अ सिनेरियो कि आपकी हाउस जॉब खत्म हुई है मई में और आपका प्लेब 2 है अक्टूबर में। अब आप 4 महीने क्या कर रहे हो, आप 4 महीने में प्लेब 2 पढ़ लो। ठीक है, आपको जरूरत नहीं है कहीं जॉब करने की, मगर अब वीजा कैसे मिलेगा, आप जॉब नहीं कर रहे, वीजा में आपको अपनी रूट्स दिखानी होती है कि मैं इधर ही जॉब कर रहा हूँ और मैं पाकिस्तान वापस आऊंगा, मैं उधर कहीं दुकान में लग के चीज़ें नहीं बेचने लग जाऊँगा। उनका ये बहुत बड़ा कंसर्न होता है कि भाई तुमने वापस नहीं आना, तुमने उधर ही रह जाना। ठीक है, तो आप क्या बिल्कुल करते हो, एक क्लिनिक पकड़ लेते हो। ठीक है, आप वो क्लिनिक पकड़ लेते हो, आपके 2,000 जानने वाले, देयर सो मेनी वेज, आप उनसे एक सर्टिफिकेट भी बनवा लेते हो, आप उन्हें बता देते हो कि यार ये देखो मैं यहाँ काम कर रहा हूँ एंड आई विल कम बैक टू पाकिस्तान। ठीक है, अगर आप सोल अर्निंग हैंड हो, यानी अकेले हो जिसने कमाना है, तो डेफिनेटली आपको तब तो जॉब करनी होगी। राइट अवे आप जॉब करो। ठीक है, आपने तो कमाना है, कर देना है। अगर आप समझते हो नहीं पीछे से पैसा वगैरह आ रहा है, तो आप कोई साइड जॉब पकड़ लो जिसके कुछ आवर्स हों। ठीक है, इवन डॉक्यूमेंटेशन में ही हो, क्योंकि आपने इवेंचुअली अपनी रूट्स दिखानी होती हैं। तो आप 4 महीने हैं तो बेहतर है, पढ़ ही लो तो बेहतर है। और बहुत से बच्चे जो जॉब नहीं भी कर रहे होते, वो स्पॉन्सरशिप में वीजा में चले जाते हैं, वो दिखाते हैं अपने अबू का बैंक बैलेंस और वो कहते हैं कि जी मेरे सारे अबू मुझे बैंक बैलेंस कर रहे हैं, मैं इधर ये, तो लोग चले जाते हैं। तो आप अपना खुद प्लान ये मैनेज करोगे, टाइम लाइन, कि आपने कितनी देर बाद देना है, तो आप जॉब करना चाहते हो या नहीं करना चाहते। And does it become difficult? Because I know sometimes seats aren't readily available, during house job when you're applying. So what would you recommend about that? जैसे राइट नाउ इफ यू गो फॉर प्लेब 2, अगर मैं प्लेब 2 की बात करूँ तो नवंबर की सीट्स आ रही हैं बस। ठीक है, ये बीच ठीक में है. जून, ये और ये 2 महीने से आ रही हैं। ठीक है, जब हमने एग्जाम दिया था और रिजल्ट आया था, उसके बाद रीअप्लाई करने की नवंबर की सीट्स आ रही हैं। तो इसलिए पहली बात मैंने ये कही थी कि अगर आपको प्लेब 1 प्लेब 2 की सीट मिल गई है तो उसको सीरियसली लेके पास करें। ठीक है, अभी सीट्स का मसला चल रहा है। ठीक है, और दूसरी बात यह है कि आप अगर लेट से आपको अभी मेरे को बहुत से लोग हैं जानने वाले, किसी ने OET दिया नहीं हो पाया, प्लेब 1 सीट वो नहीं ले पा रहे। ठीक है, तो इसमें कोई डिसहार्ट होने वाली बात नहीं है। जो आइडिया है कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, आइडिया है कि टाइम ज़ाया हो रहा है, ये इस आइडिया को अपने जहन से निकाल दें कि टाइम वेस्ट हो रहा है। कैसे टाइम वेस्ट हो रहा है आपका, आप मे भी कहीं जॉब कर रहे हैं, आप वहाँ बिल्कुल सीख रहे हैं। ठीक है, मे भी आप लाइफ को सीख रहे हैं, इट्स नॉट ऑल अबाउट स्टडीज एट टाइम, कि आपके एग्जाम जल्दी निकल जाएंगे तो आपका टाइम बच जाएगा। क्या करना है इतना टाइम निकाल के बाद में, आप फर्ज करो आपका एग्जाम सही छह बात महीने है. लेट हो गया, आप
आप कहीं आप रिसर्च में निकल जाओ, अगर आप बहुत डॉक्टर अच्छा बनना चाहते हो आप पब्लिकेशंस में चले जाओ, आप वैसी अटैचमेंट किसी प्रोफेसर के साथ कर लो, आप जॉब पकड़ लो, ठीक है, कोई और डिजिटल स्किल्स सीख लो, फाइवर में आ जाओ, ठीक है, तो आप हमेशा यूटिलाइज कर सकते हो अपना टाइम। आप ये जहन से प्लीज निकाल दो कि मैं प्लेब वन या एमएलई फॉरन नहीं कर पाया तो मेरे वो 8 महीने जाया हो गए। सबसे पहले आपको ये कॉन्सेप्ट अपने जहन से निकालना पड़ेगा, वो जाया नहीं हुए, अनलेस आपने वाकई 100 के गुजार दिए और आपने कुछ भी नहीं किया तो जाया हो गए। अगर आप रोज उठ के एक नए शख्स से भी मिल लेते हो उस दिन, तो आपका टाइम कैसे जाया हो सकता है? आप किसी नए शख्स से बात करके उसके बारे में जान रहे हो, जिंदगी बारे में जान रहे हो, तो ये आप प्लीज रेस में ना पड़ो कि हमने बस करना है, जल्दी जल्दी करना है। अपने आप को रिलैक्सेशन दो, आराम से करो, सब कुछ स्ट्रीमलाइन हो जाता है। आप एक चीज याद रखो, कोविड पोस्ट कोविड है, होपफुली थिंग्स आर गेटिंग बेटर, तो अगर कुछ डिले हो रहा है दैट्स नॉट योर आपका प्रॉब्लम नहीं था, ठीक है ना, ये हो गया, तो डू नॉट ब्लेम योर सेल्फ और डू नॉट गेट हार्ड ऑन योर सेल्फ कि यार क्यों हो गया लेट, शिट यार डेट्स निकल गई, इट्स ओके, डेट्स निकल गई कोई मसला नहीं, दोबारा आ जाएंगी। आप अभी क्या करो, FCPS दे दो, आप लाहौर में या सॉरी कराची में आप ट्रेनिंग शुरू कर लो, या आप एज एन एमओ काम कर लो और साथ साथ वहां का काम सीख लो। सही बात okay, है। So having talked about MOship, Dr. Ali, would you please like to tell us about scope क्या है MOship का, medical officer का, and how is it rewarding, is it time consuming or is just a learning experience? देखो आप अगर पहले आपको पता हुआ आप MOship कर क्यों रहे हो, पहली बात आप पैसे जमा करने के लिए कर रहे हो, आप लर्निंग के लिए कर रहे हो या आप वैसे बाहर निकलने के लिए कर रहे हो? इसमें आप अगर पैसे जमा करने के लिए कर रहे हो तो अगर कराची में इंडस हॉस्पिटल है, मैंने भी इंडस में MOship की थी लाहौर में जो है, ठीक है, तो ये मुझे हमारे यहाँ अगर आप काम करो ना, इन्हें THQs कहते हैं, तहसील हेडक्वार्टर, तो हमें स्पेशलाइजेशन में इंडक्शन में मार्क्स भी मिलते हैं, तो मैंने तो वहाँ काम किया कि जस्ट इनकेस अगर मैंने पाकिस्तान में रहना हो तो मेरे पास स्पेशलाइजेशन में जब मैं इंडक्ट हो रहा हूँ तो मेरे पास नंबर हो, मैंने वहाँ काम किया था पीट्स में। तो आप देख लो अब कराची का क्या सीन है, आई एम रियली सॉरी मुझे इस बारे में नहीं पता कराची में इंडक्शन कैसे मिलती है उसकी स्पेशलाइजेशन में जो हॉस्पिटल्स हैं, मगर लाहौर में ऐसे मिलती है, ठीक है, लाहौर में आपको नंबर्स होते हैं एक्सपीरियंस के भी और वो पर्टिकुलर हॉस्पिटल्स होते हैं उनमें। तो मैंने तो वहाँ 1.5 साल काम करता रहा कि चलो एक पे भी अच्छी आ रही है, साथ साथ मेरे मेरे CV में या मेरे नंबर भी काउंट हो रहे हैं, तो लर्निंग एक्सपीरियंस तो था। मैं पीट्स में काम किया था तो एटलीस्ट आई कैन हैंडल सारी पीट्स की ओपीडी मुझे सारी आती है पीट्स की, इसलिए मैं पीट्स में जाने नहीं चाहता आगे, मैं कहता हूँ बस इतना आगे बस ठीक है, मैंने और नहीं सीखना। दूसरी बात अगर आप ये एक तो लर्निंग आ गया, एक पैसा आ गया, पैसे के लिए तो यार अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे हॉस्पिटल हैं जो शायद 40,000 भी नहीं दे रहे, 35,000 भी नहीं दे रहे, 50,000 भी नहीं दे रहे, तो आप कोशिश करो ना जाओ वहाँ पे यार, यू आर वे मोर वर्थ देन दैट। आप 35,000 तो नहीं होना, 42 आवर्स काम करो और 35,000 कमा रहे हो। मैं किसी की डिमीन तो नहीं करना चाहूंगा जो कमा रहे हैं मेहनत से, मगर वो साथ साथ बेटर अपॉर्चुनिटी ढूंढता है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान का सिस्टम ऐसा है, वो ठीक है कुछ मिल गया है पहले हाथ मिल गया है तो मे बी फॉर द सेक ऑफ एक्सपीरियंस ले ले। इवन आई डिड अ डिस्पेंसरी जो 25,000 दे रही थी 2 घंटे का, एंड आई इनिशियली जब मैं ग्रेजुएट हुआ था मैंने कहा अच्छा ये डिस्पेंसरी है मैं सिर्फ 2 घंटे दूंगा रोजाना, पेशेंट इतने आते नहीं है, 25,000 मिल रहा है, हाँ दैट्स गुड यार, घर में बैठने से बेहतर है। फिर उसके बाद मैं इंडस्ट्री चला गया था, ठीक है। सो अगर इनिशियली आपको कुछ भी जॉब मिलती है पकड़ लो, उससे जंप करके आप अच्छी जगह MOship में जा सकते हो, और MOship में आप जिस भी MOship हो, MOship MOs अमूमन या तो फिजिशियंस हैं सिंपल, या पीडियाट्रिशियन हैं, या गायनी में हैं, या औरतों में हैं, मोस्टली होते हैं, तो आप एटलीस्ट वो वाला हुनर सीख लो ताकि आप वहाँ से जब निकलो तो अपनी CV में लिख लो मुझे प्रोसीजर आता था, मुझे ये आता था, मैं हैंडल कर सकता हूँ। UK के लिए अच्छा होगा, आई डोंट नो अबाउट US, ठीक है ना, UK के लिए बड़ा अच्छा होता है, वो कहते हैं अच्छा बच्चे को ये आता था, लंबर पंक्चर करना आता था, ETT डालनी आती थी, नहीं काउंट करती है ना, कहते हैं ETT डालनी आती है, चलो वो ये नहीं कि वो आपको कहेंगे ETT डालो, मगर वो खुद सिखाएंगे दोबारा, वो कहेंगे अच्छा इसने डाला हुआ है। तो आप ये अपने स्कोप देखते हुए MOship लो, और देन अगेन अगर कोई कम MOship भी कर रहा है तो करे यार, एटलीस्ट कुछ तो कर रहे हैं, वहां से जंप करके अच्छी जगह कर ले। MOship is That's not really a true. Yeah. Another so, question is go ahead, Aruba. What is MRCP, MRCS exams all about, and MRCM, if you know about it, MRCOG? What are all these things? देखो MRCP जो है P stands for physician, MRCS S stands for surgery, CORG ये गायनी का है, ठीक है, obs and gyne, तो ये वो exams हैं जो आप देते हो, आप कहीं भी दे सकते हो, ठीक है, आप पाकिस्तान में MRCP 1-2 देते हो, ठीक है, उसके बाद आप पेसिस होते हैं जो क्लिनिकल होते हैं, ठीक है,
वो भी कराची में हो रहा है जहां तक मुझे पता है, शायद लाहौर में भी होता हो, लोग बाहर जाके भी देते हैं। अगर आप यहीं बैठ के दे देते हो तो आप एक तरह से बाहर के कंसल्टेंट बन जाते हो, ठीक है, आपको वहाँ फिजिशियन बन जाते हो। आप बाद में लिख देते हो कि जी आपको वहां से वो जो रॉयल कॉलेज है वो आपको रिकग्नाइज करता है कि इस बंदे ने एग्जाम पास किए हैं और ये अब फिजिशियन है। अब उससे आप स्पेशलिस्ट नहीं हो, ठीक है, आप सब स्पेशलिटी नहीं की, आप सिर्फ मेडिसन के, इंटरनल मेडिसन के आप कंसल्टेंट लेवल पे पाकिस्तान में काम कर सकते हो। यूके में आप कैसे काम कर सकते हो, जैसे आपने MRCP 1, 2 और पेसिस दे दिया तो आप यूके में फिर रजिस्ट्रार लेवल पे काम कर सकते हो और फिर वहां से आपके मजीद सब स्पेशलिटी में एंटर हो सकते हो। आई जस्ट गिव यू एन एग्जाम्पल, शेख जायद वाले या शौकत खानम वाले, ठीक है, MRCPs वालों को ले लेते हैं, ठीक है, उनके वहां अक्सर सही लिखा होता है कि हमारे यहाँ जो शौकत खाना है उसने कहा था हमें MRCP वाले चाहिए, 1, 2 जिन्होंने किया पेसिस किया वो आ जाए, हम उनको मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कितना, 1,20,000 या कितना दे रहे थे, पुरानी बात है, हम आपको इतना दे रहे हैं। मगर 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 प्लीज, अगर एक बंदे ने MRCP, MRCS इज फॉर सर्जरी, ठीक है, उसके दो एग्जाम्स होते हैं सर्जरी के, MRCP के 3 होते हैं और जो ओब्स एंड गायनी है MR कोर उसके मुझे नहीं पता, उसके भी शायद 2 होते हैं। अगर किसी ने MRCP किया है पूरा, ठीक है, और किसी ने FCPS किया, FCPS कराची में FCPS होता है ना, FCPS ही होता है। तो FCPS वाला स्पेशलिस्ट है, MRCP वाला नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि MRCP बाहर के मुल्क में क्या है, अगर मैं एक्सप्लेन कर सकूं, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है कि आप MRCP इंटरनल मेडिसिन के स्पेशलिस्ट बन चुके हो मगर आपको वो स्पेशलिस्ट नहीं कहते, ठीक है, पहले 3 साल होते हैं यूके में जिनमें आपने मैं एंटर हो चुका हूँ, एक लेट्स से मैंने करना है कार्डियोलॉजी यूके में, ठीक है, अब मैं एंटर हो गया हूँ कार्डियोलॉजी की फील्ड में, पहले 3 साल मुझे सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, सारे रोटेशंस करवा रहे हैं, उन 3 सालों में मैंने MRCP 1, 2 और पेसिस देने हैं। अगर मैं नहीं दे पाया तो 3 साल तो मेरे पूरे हो गए, मैं रजिस्ट्रार के तौर पे काम करता रहूंगा, ठीक है, और अगर मैंने दे दिया तो मुझे वो एक्नॉलेज कर लेंगे, सर्टिफिकेट भी दे देंगे, मगर मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं स्पेशलिस्ट बन गया हूँ अब मुझे जॉब्स दो, नहीं, वो कहेंगे बस आपने मिड लेवल तक किया, फिर उसके बाद 4 साल और आपको लगाने होते हैं यूके में, ठीक है, जिसे कहते हैं ST 3, 4, 5, 6 या 4, 5, 6, 7, ST नाम, स्पेशल ट्रेनिंग, स्पेशलिटी ट्रेनिंग, ST स्टैंड्स फॉर, ठीक है, तो वो आप 4 साल मजीद लगाते हो, उसके बाद आपको कहा जाता है कि आप CC कंप्लीट को CCT कर लिया आपने, तो वो सर्टिफिकेट आपको दुनिया में माना जाता है। खैर वो ट्रेनिंग करके कोई वापस आता नहीं, उधर ही लग जाता है। तो पॉइंट कहने के ये है कि MRCP का पाथवे अगर आप करते हैं तो आप बाहर जाएंगे यूके, तो डायरेक्ट आप ST 4 में अप्लाई करेंगे, ठीक है, अगर आप पाकिस्तान में एज एन MO काम कर रहे हैं, ठीक है, एज ए मेडिकल ऑफिसर काम कर रहे हैं, ठीक है, और आप 2 साल में MRCP 1, 2 और पेसिस कर लेते हैं, तो अब बाहर आप जो अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, अब आप डायरेक्ट ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अब वहां जाके आप 4 साल की ट्रेनिंग करके आप पूरा मुकम्मल ट्रेनर बन जाएंगे और फिर आप जहां मर्जी मूव करें, तो ये एक पाथवे होता है। डिफिकल्ट है क्योंकि आप बगैर यूके का सिस्टम देखे एग्जाम्स पास कर रहे हो, ठीक है, बगैर देखे आप बस पाकिस्तान में रह के पास कर रहे हो, तो लाइक बच्चे कर लेते हैं। खैर Because we are running short on time, we'll just go through our last set of questions from everybody. The number one thing is Plabable or Med Revision as a resource. Which would you prefer? Plabable, okay. Any reason why or just करना ही है? नहीं, Plabable is descriptive in a way जो आपको याद रह जाता है। मेड्रोवियन में बहुत नॉलेज है, मैंने मेड्रोवियन भी थोड़ा सा किया था उन टॉपिक्स का जो मुझे भूल रहे थे, ठीक है, आप ऐसे ऐसे करना है तो कर लो, मगर ऑनेस्टली आप सिर्फ प्लेबेबल करो, आई वुड नॉट बर्डन यू, जस्ट प्लेबेबल, डू इट केयरफुली, अच्छे तरीके से आपका पूरा एग्जाम वहां से आता है, आप पास हो जाओगे अच्छे तरीके से। अच्छे तरीके से, परफेक्ट। द अदर क्वेश्चन पीपल हैव इज एज अ सोशल मीडिया प्रेजेंस दैट यू हैव एंड आई हैव रिसर्च एज नोन एज द डॉक्टर ऑफ कॉमेडी, वेरी क्रिएटिव नेम, how did you come up with the idea of passing down, you know, medical information where people can retain it in a way that's also very, you know, entertaining to them and it sticks into their head? Where did that journey come from? Being a doctor of comedy, like DOC wali. Yeah. Where, how did it start? Where did it, kahan se shuru hua tha? Yeah. यार मैं तो ये कहता हूँ कि आई कॉल माई सेल्फ अ राइटर, मैं सारा लिखता रहता हूँ जो भी मेरा कॉन्टेंट होता है, एंड आई स्टार्टेड एक्टिंग ऑन इट, आई स्टार्टेड डूइंग माई रेंट्स एज वेल या माई स्टोरी टेलिंग वीडियोज, तो वो कीड़ा तो 2015 से था जब से मैं कॉलेज में था,
तो डीओसी डॉक सही अली जब मैंने पेज बनाया 1.5 साल पहले, तो आई केम अप विद द आइडिया डीओसी, या लेट्स इवन, तो बहुत से लोग कहते हैं डॉक्यूमेंट होता है, डीओसी स्टैंड्स फॉर डॉक्यूमेंट, और लाइक यार मैं लिखा हुआ है ऊपर यार राइट कवर पे डॉक्टर ऑफ कॉमेडी यार, ठीक है। और मैं अपनी डॉक्यूमेंट को उसको ना बड़ा साइड पे रखता था, मैं कहता यार ये मेरा ना पेज है, आई एम टॉकिंग फनी स्टफ हेयर या सटायर हेयर, और ये मेरी मेडिसिन अलग है, मैं पेशेंट से नहीं कह रहा मेरे पास हो, मुझे ना भेजो अपनी इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। मगर समहाउ आई वुड इनकलकेट मेडिकल नॉलेज इनटू इट, ठीक है ना, मेडिकल ह्यूमर पकड़ के उसके अंदर डालता रहा, तो वो लिखने का मुझे हमेशा से शौक था, तो शायद उसी लिखने को ही इवेंचुअली मैं बोलने लग गया और यहाँ से मेरा शौक जन्म लिया। And the other question is, That's heck of a journey. it's a very amazing journey, Aruba, which had stunned. This is where it comes from. It's like, what's your mission during one of those grueling, hard days? Like, have you, what would you, what advice you would give to some people that have been demotivated in the past, you know, that want to continue this journey? यार अगर मैं सोचूं कि अक्सर आते हैं मुश्किल दिन, चाहे पढ़ाई से रिलेटेड हो या लाइफ से रिलेटेड हो, तो आई ऑलवेज थिंक अबाउट के आई नो बड़ा क्लिशियड सी बात है, यार दुनिया फानी है, एवरीथिंग इज गोना एंड वन डे, डज इट रियली मैटर, लाइक ऑनेस्टली मैं इस फेज में चले जाता हूँ, क्या हो जाएगा यार अगर ये एग्जाम उड़ गया, क्या हो जाएगा यार कोई मसला, इवन डॉक्टर अफान के सर मेरा वीडियो ऑन इट वंस, ही वाज लाइक मर तो नहीं चाहूंगा ना, तो आई कुड रिलेट टू इट कि यार क्या हो जाएगा यार, आई मीन मैं इतना मुश्किल हो रहा है, मैं क्यों, आप डीमोटिवेट क्यों होते हो, क्योंकि आपके अंदर फियर होता है, ठीक है, हम फियर के इमोशन से बहुत राइट ड्रिवन है, फियर और ग्रीड के इमोशन से, ठीक है, रिच डैड पुअर डैड में कहता है कि हम फियर और ग्रीड इसी इमोशन से ही चलते हैं, फियर पूरा हमें चलाता है कि ग्रीड चलाता है पूरा महीना काम करने को, और सही बात जब फियर है चलाता है कि काम छोड़ दिया तो पैसा नहीं मिलेगा, तो आप फियर से हो कि एग्जाम उड़ गया, शिट पढ़ाई नहीं हो रही, शिट कल शायद वाइवा में मैं अच्छा बोल ना पाऊँ, मेरे से ये याद नहीं हो रहा, ये ना आ जाए, डू गिव योर बेस्ट, अगर देन इट्स ओके, नहीं हुआ तो देयर वर्स नहीं थिंग्स हुआ बीइंग डन इन वर्ल्ड राइट नाउ, ठीक है, कुछ नहीं होता यार, Yeah, ठीक है, that's so true. आप बट मेक श्योर कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं दे आर गुड, इफ यू फेल या इफ यू आप पीछे रह जाते हो तो द पीपल अराउंड यू दे आर गुड इनफ, दे अंडरस्टैंड यू, ना कि आपको उल्टा गिरा दें, तो अपनी कंपनी, आई हैव अ वेरी गुड कंपनी, वेरी गुड कंपनी ऑफ फ्रेंड्स, माय पेरेंट्स आर वेरी सपोर्टिव ऑफ एवरीथिंग दैट आई डू, तो आई हैव अ गुड कंपनी, मे बी Right. दैट्स वन ऑफ द रीजंस आई कुड डू दिस स्टफ, तो आप अपनी कंपनी अच्छी रखो जो आपको डिप्रेशन में ना डालें, हु वुड नॉट जज यू के हमजा तुम क्या कर रहे हो, पॉडकास्ट क्यों कर रहे हो इस टाइम, यू शुड बी स्टडिंग राइट नाउ, तुम्हारे नंबर कम आ गए ना, बिल्कुल नहीं, तो अपने आप की कंपनी अच्छी रखें, और साथ साथ राइट आप इफ देयर इज एनीथिंग डिफिकल्ट जस्ट रिमेंबर के इट्स गोना एंड एनीवेज, तो डू नॉट ओवरथिंक। दैट्स सो ट्रू अली भाई वी दैट्स वुड ट्रू। लाइक टू एंड आवर पॉडकास्ट विद अ वेरी लास्ट क्वेश्चन अ वेरी जेनेरिक क्वेश्चन हाउ हैज लाइफ बीन इन यूके वाज इट डिफरेंट वेरी डिफिकल्ट टू एडजस्ट इन एन एनवायरनमेंट व्हिच इज सो डिफरेंट एंड डिड यू Face any Islamophobia there? ओह दैट्स अ नाइस क्वेश्चन। ये लाइफ इन यूके में 2 माह जब ठहरा था इट वाज प्रीटी गुड, ठीक है, मैं अब खड़ा हुआ था वहां पे, तो आप जैसे किसी ने मेरी साथ से गुजरना है तो दिल से कि कुड यू प्लीज टेक अ साइड, आई जस्ट नीड टू टेक दिस ग्लास ऑफ वाटर समथिंग, इतनी लंबी एक्सप्लेनेशन देता है, मुझे तो आदत नहीं ना इतनी लंबी एक्सप्लेनेशन की, इतनी पोलाइटनेस की, मुझे तो आदत है धक्का दे के कोई कहे यार ग्लास पका दे, ठीक है, मैं को यार ले लो ग्लास यार, इतनी इतनी पोलाइटनेस क्यों दिखा रहे हो, उधर मैं लिफ्ट में जाता था, जब अब लिफ्ट में जा रहे हो उधर सामने बंदा खड़ा है, बंदी खड़ा है, आपने उसको देख के स्माइल करना, नाइस डे, ठीक है, फिर वो बाहर जाइए, ओके गुड लक गुड लक, ठीक है, मुझे हमें इधर आदत है ऐसे मोबाइल को यूज करते, लिफ्ट में साथ जो मर्जी खड़ा है उसको तो हमने एक्नोलेज नहीं करना ना, तो ये लोग इतने नाइस, वन ऑफ दोस डेज जहां मैं बहुत अच्छे मूड में नहीं था जब मैं ऑब्जर्वरशिप करता था, लाइक आई हैव टू बी नाइस, अब मैं रिसेप्शनिस्ट को भी जाके मैंने हाय कहना है, हेलो कहना है, एवरीथिंग इज गोइंग वेल, पाकिस्तान में तो ये होता था मुंह नीचे करके, तो एक ये डिफरेंस था, पीपल देयर वर वेरी नाइस, ठीक है ना, उनके एथिक्स बहुत अच्छे फॉर सम रीजंस, और इस्लामोफोबिया मैंने नहीं देखा, मैंने नहीं किया ऑब्जर्व 2 महीने में, शायद लोग करते हो, रेसिज्म हर जगह है, मैंने नहीं किया, पीपल That's true. वर ऑलवेज हेल्पफुल, ठीक है, हेल्पफुल इन अ वे कि मेरा लगेज भी उठाने के लिए कुछ अंग्रेजों ने एक दफा कहा था हम उठा के सीढ़ियों से ऊपर ले जाते हैं, लाइक नहीं यार रहने दो, खुद बहुत बूढ़ा था, मैंने कहा कोई और मसला ना हो जैसे, तो इट्स अ गुड लाइफ आउट देयर, इट्स एक्सपेंसिव डेफिनेटली, हलाल हराम के मसले हो रहे होते हैं खाने का, ठीक है, ये बहुत एक टिपिकल मसला चल रहा होता है, ये आपकी अपनी रेशो है, आप हलाल हराम क्या समझ रहे हैं, और फिर एक इस्लामोफोबिया मुझे नहीं नजर आया, क्योंकि डाइवर्सिटी काफी ज्यादा है, खास तौर पे मैनचेस्टर लंदन वगैरह में, कि यू विल सी पीपल ऑफ एवरी रेस देयर, सो
उधर नहीं, यूके में मैंने नहीं देखा. तो इट्स समथिंग, ऐसी कंट्री जहां मैं रहना चाहूंगा के लिए. या आई से यस. That's pretty amazing to know. So we'd like to end our podcast here with kind remarks, and it was very nice being in Before we conversation end, with you. Yeah. yeah, it was great having you. We want to say thank you as well. Is there any final advice that you would love to give our audience that are watching you right now? Our humble viewers. यार, आई एम स्टिल लर्निंग. आई थिंक मैं यही एडवाइस दे सकता हूँ कि अपने आप को किसी रेस में इंक्लूड ना करो. एक राइट हम किसी चीज भी के उसका हो गया मैच, मेरा नहीं हुआ, उसका हो गया. इस लेवल पे तो मैं यही कहूँगा कि कभी भी रेस से किसी से कम्पीट ना करो. आपकी अपनी एक रेस है, आपकी एक अपनी जर्नी है. वैसे लोग कहते हैं व्हेन दे आस्क के, अच्छा वो तो यहाँ कमा रहा है या वो तो ये कर रहा है, फलाना की ये कर रहा है, नहीं कर रहा, कंपेरिजन. तो ऐसे आप सिर्फ यही कंपैरिजन क्यों कर रहे हो? कंपेयर एवरीथिंग. कंपेयर के क्या उसके पेरेंट्स उसे प्यार करते हैं, क्या वो सुबह खुश उठता है. कंपेयर एवरीथिंग इन द व्हाट एवर ही इज डूइंग. तो आप प्लीज अपने आप को कंपैरिजन में ना डालो, ठीक है? आप अपने साथ ज्यादती करोगे, और आप जब अपनी रेस खुद ही अपने कल से अच्छा काम करोगे तो यू विल बी हैप्पी. तो आप अपने आप को कंपेयर ना करो, ना नंबर्स में, ना पोजिशंस में, ना जॉब्स में, ना उसमें. कंपेयर ना करो, दैट्स इट. Okay, right. Well, thank you for coming to XME Medical. It was great having you. We tried to answer everyone's questions here today, and जो भी हम नहीं पहुंच पाए, you guys can always comment on our comment section of the questions, and we will try to reach out to you and answer it based on Doc Ali's answer. Thank you for coming live on the show, Doc Ali. Thank you so much. Thank you so much, yaar. It's a Thank you so wonderful much. platform, honestly, and I really wish the Thank best you. for you guys. आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो. और yeah, thank you so very much for inviting me over here. Thank you, Thank you Doc so Ali. much for coming. And before we end the session, our journey began with our new program that we had, EMRCP. Sessions have started for EMRCP. We started on June 30th and July 1st. Alhamdulillah, people gave their reviews very well. Make sure if you guys have registered, you guys pay before July 4th. And if you have any emails, you can always refer to our email address, emresearchwing@gmail.com, which will be listed down below. Any final goodbye? Yeah, final regards. Thank you so much for being with us on conversation, Dr. Ali. Allah Hafiz. We wish you all Allah. the best luck. Thank you Allah so much. Hafiz. Thank you. Allah. And the last thing I want to say is that after after we submit our comment section down below, you guys can always follow our social media page. Keep following us at XME Medical. At XME Medical on our Instagram, Facebook page, like, comment your favorite down part below so we can keep bringing you these sessions all the time and ever towards you. For now, Allah Hafiz, take care. Allah Hafiz, Aruba, say goodbye to our Allah lovely Hafiz. audience, and we will see you next time, Goodbye. inshallah. Inshallah. Allah Hafiz.
हूँ।